जो चोर गाड़ियों की चोरी करके ले जाते हैं, आज उनकी गाड़ी का पापड़ बनेगा। चलो देखते हैं कौन सी गाड़ी चोरी की है। ये गाड़ी चोरी की लग रही है, लेकिन ये देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी परीक्षा में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा तुम्हें। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे दोस्तों को शेयर करना होगा और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती। इसका तो पापड़ ही बन गया।